क्या आप अपने बड़े परिवार के लिए एक स्मार्ट और स्टाइलिश रेफ्रिजरेटर खोज रहे हैं? पेश है सैमसंग 467 लीटर्स बिस्पोक AI वाईफाई रेफ्रिजरेटर। ये प्रीमियम ग्लास फिनिश, एडवांस्ड कूलिंग टेक्नोलॉजी और स्मार्ट फीचर्स के साथ आपकी किचन को पूरी तरह से अपग्रेड करने के लिए तैयार है। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। प्रीमियम ग्लास फिनिश एंड फ्लैट डोर डिजाइन। ये रेफ्रिजरेटर अपने क्लीन ब्लैक ग्लॉसी ग्लास फिनिश और फ्लैट डोर डिजाइन के साथ आता है, जो किसी भी मॉडर्न किचन के डेकोर में सीमलेस तरीके से फिट होता है। इसके रिसेस्ड हैंडल्स इसे एक स्लीक और प्रीमियम लुक देते हैं। 467 लीटर्स की मैसिव कैपेसिटी इसे 5 या उससे अधिक मेंबर्स वाले परिवार के लिए एकदम परफेक्ट बनाती है, जहां स्पेस और स्टाइल दोनों का पूरा ध्यान रखा गया है। स्पेशियस इंटीरियर एंड एनर्जी एफिशिएंसी। इसके डोर्स खोलने पर आपको बेहतरीन स्टोरेज कैपेसिटी मिलती है, जिसमें 360 लीटर्स का फ्रेश फूड स्पेस और 107 लीटर्स का फ्रीजर शामिल है। इसकी टॉफिन्ड ग्लास शेल्व्स काफी मजबूत हैं। परफॉर्मेंस के साथ साथ ये एनर्जी एफिशिएंट भी है। 2 स्टार BE रेटिंग और डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ ये पूरे साल में केवल 258 यूनिट्स इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है, जिससे आपकी पावर सेविंग्स होती है और नॉइज भी बहुत कम रहता है। एक्टिव फ्रेश फिल्टर एंड स्मार्ट ऑर्गेनाइजेशन। खाने को लंबे समय तक फ्रेश रखने के लिए इसमें ट्विन कूलिंग प्लस और एक्टिव फ्रेश फिल्टर टेक्नोलॉजी दी गई है। ये फिल्टर अंदर की हवा को क्लीन रखता है और बैक्टीरिया को खत्म करता है, जिससे फूड की क्वालिटी बनी रहती है। बड़े वेजिटेबल ड्रॉर और डीप डोर गार्ड में आप सब्जियां और बड़ी बोतलें आसानी से स्टोर कर सकते हैं, जो आपकी रोजमर्रा की स्टोरेज प्रॉब्लम्स को हमेशा के लिए खत्म कर देता है। AI वाईफाई कंट्रोल्स एंड 5-in-1 कन्वर्टेबल। अंदर दिए गए इंटरनल पैनल और वाईफाई कनेक्टिविटी की मदद से आप इसे स्मार्ट थिंग्स ऐप के जरिए अपने फोन से आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। इसकी कन्वर्टेबल 5-in-1 टेक्नोलॉजी आपको अपनी स्टोरेज जरूरत के हिसाब से फ्रीजर को फ्रिज में कन्वर्ट करने की आजादी देती है। AI एनर्जी मोड आपकी कूलिंग पैटर्न्स को समझकर 10% एक्स्ट्रा एनर्जी सेविंग्स देता है, जिससे ये अप्लायंस पूरी तरह से स्मार्ट और यूजर फ्रेंडली बन जाता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।